कि पल्सर 1160 और अभी अंधेरा हो रहा है। और मैं एक बात बता दूं कि इसमें ना बहुत सारे बंदे मुझे कमेंट करके पूछते हैं ना कि भाई चेन नॉइस प्रॉब्लम। तो देखो यार, चेन नॉइस की प्रॉब्लम क्या ही बात करूं, क्योंकि मैंने सुना है जब तक मतलब कि बजाज की सभी गाड़ियों में चेन नॉइस प्रॉब्लम तो होता है। ठीक है, अभी अभी मैंने इसका जो पूरा चेन सेट होता है ना वो चेंज करा है, तो अभी तो मुझे नहीं हो रहा है। लेकिन अगर मैं इसे मेंटेन नहीं करूंगा तो वापस हो जाएगा। अगर आपको इसमें चेन नॉइस नहीं चाहिए तो भाई इसमें जो चेन ल्यूब है और चेन क्लीनिंग है 500 किलोमीटर के बाद करते ही रहो, तो आपको नहीं मिलेगी।